अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ क्लियर कर दीजिएगा, बहुत से लोग मुझे अभी मैसेजेस भी आ रहे हैं, चूंकि लाइव लोग देख रहे हैं प्रोग्राम हमारा, बोल न्यूज़ भी बहुत देखा जाता है, तो कुछ लोग मुझे मैसेजेस करके पूछ रहे हैं कि डॉक्टर साहब से पूछिएगा कि जो स्टार्टिंग सिम्टम्स हैं, इनिशियल सिम्टम्स जिसको हम कहते हैं, उसमें क्या जुकाम यानी फ्लू लाजमी है, यानी फ्लू होगा तो आप ये कह सकते हैं हाँ मुझे कोरोना का कोई खदशा है या हो सकता है, फिर आप टेस्ट के लिए जाएँ? नहीं जी, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको छींकें आ रही हों, फ्लू लाइक सिम्टम्स हो। दिस इज़ नॉट नेसेसरी। आपको सिर्फ ड्राई कफ हो, सिर्फ खांसी हो रही है, आपको हल्का सा बुखार हो रहा है, आप लेथार्जिक हो रहे हैं, डल हैं, बॉडी एक हो रहा है, तो भी प्रॉब्लम हो सकती है आपको, और आपको क्वालिफाइड डॉक्टर से चेक कराना चाहिए। यहाँ ये बात ज़रूरी है बताना कि बहुत सारे लोग ये डिमांड करते हैं कि जी मुझे फ्लू है, मुझे नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, या मुझे खांसी है, मुझे बुखार है। सिर्फ बुखार में ही लोग परेशान हो जाते हैं और डिमांड ये करते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे ये बताइए कि मैं कहाँ जाके अपना कोरोना का टेस्ट कराएं। तो देखिए, उन तमाम लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि आप डिमांड नहीं करें कि मुझे कोरोना का टेस्ट कराना है। ये बहुत महंगा टेस्ट है, आप खामखा इन चक्करों में ना फंसें। आप सिर्फ़ और सिर्फ क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाइए और वही आपको बता सकेंगे कि कहाँ है। जहाँ गवर्नमेंट के डेजिग्नेटेड लैब्स हैं वहीं ये टेस्ट होता है, लेकिन आप ख़ुद से इंसिस्ट ना करें। आप सिम्टम्स बताएं डॉक्टर्स को, वो भी क्वालिफाइड डॉक्टर्स को। इसको सीरियसली लें। अगर नज़ला ज़ुकाम है आपको तो भी जाएं, और अगर सिर्फ बुखार है या खांसी हो रही है आपको और वो कुछ दवाओं से ठीक नहीं हो रहा, तो आप क्वालिफाइड डॉक्टर से ज़रूर उनसे मशवरा करें और उनके मशवरे पे अमल करें। अरे डॉक्टर साहब, आपको मैं ज़रा इम्तिहान में डालने लगी हूँ, आपकी डॉक्टरी का इम्तिहान, कि अगर एक डॉक्टर है, क्वालिफाइड है डेफिनेटली, तभी वो प्रैक्टिस कर रहा है, उसके पास कोई आता है पेशेंट और वो कहते हैं उसको बुखार है या उसको नज़ला है, उसको फ्लू है या सिम्टम्स हैं। अभी आम देखें रोज़मर्रा का जो बुखार होता है उसमें भी आपको बॉडी एक मस्ट है, जिसम में दर्द होगा, लेथार्जी कंडीशन होगी, आप वीकनेस फील करेंगे और ये सब कुछ होगा। लेकिन अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है तो आप कोरोना का टेस्ट करवाए बगैर कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ये डायग्नोस कर सकते हैं कि ये एक सिंपल बुखार है, सिंपल नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है, या फिर एक कोरोना भी हो सकता है? ये तमाम डॉक्टर्स के लिए भी एक देखिए, ये बहुत, आप चूँकि एज ए डॉक्टर सवाल कर रही हैं, मैं आपको जवाब देता हूँ। बहुत अच्छा सवाल है आपका। बात सारी ये है कि जो डॉक्टर, मैंने बात लफ्ज़ कहा है ना, क्वालिफाइड डॉक्टर, वो क्वालिफाइड डॉक्टर सिर्फ एक सिम्टम के ऊपर डायग्नोसिस नहीं करता है, बिल्कुल ऐसा ही है। उसके साथ एसोसिएटेड सिम्टम्स भी होते हैं और आपकी हिस्ट्री पूछी जाती है पूरी। बिल्कुल हिस्ट्री पूछी जाती है, बिल्कुल आपने सही कहा। और उसके बाद एग्जामिनेशन किया जाता है। डॉक्टर्स जो क्वालिफाइड होता है, सपोज मैं जैसे ईएनटी का डॉक्टर हूँ, तो मैं, अगर मेरे पास कोई आता है और कहता है कि मुझे जो है वो बुखार है और कोई चीज़ नहीं है, तो मैं उसका गला देखूंगा, उसका नाक देखूंगा, उसका कान देखूंगा, उसके पल्स की रेटिंग देखूंगा किस तरह की चल रही है, फिर उसकी चेस्ट का एग्जामिनेशन करूंगा, तो मुझे पता चल जाएगा कि ये क्या। अगर सब कुछ नेगेटिव है, उसका गला भी ठीक है, सब कुछ कोई ऐसी पॉजिटिव चीज़ मुझे नज़र नहीं आ रही है, तो मैं उससे कुछ ऐसे टेस्ट कराऊंगा जिससे मुझे पता चले। फिर भी वो भी नेगेटिव आएगा और उसके सिम्टम्स मौजूद होंगे, फिर मैं उसको एडवाइस करूंगा कि जी आप कोरोना का टेस्ट भी कराएं। लेकिन उससे पहले मैं फौरी तौर पे उसको बिल्कुल नहीं कहूँगा। और जो पर्टिकुलरली जो कोरोना के जो सिम्टम्स हैं, अगर उसकी डेवलप्स होते हैं उसमें, तो वो मैं फौरी तौर पे उसको एडवाइस करूँगा कि कोरोना का टेस्ट कराएं। अच्छा डॉक्टर साहब, इलाज के हवाले से ज़रा बताइएगा, बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि इलाज है क्या, क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है कि जी बिल्कुल ना घबराइए, अगर खुदा ना ख्वास्ता किसी को डायग्नोज हो भी जाता है तो लोग इसको क्योर भी कर जाते हैं, रिकवर भी कर जाते हैं बहुत तेज़ी से, बहुत बड़ी परसेंटेज है। लेकिन अगर इम्यूनिटी आपकी कम है या आपकी उम्र बहुत ज़्यादा है तो फिर ज़रा मसला होता है इस बीमारी से रिकवर करने में। इलाज के लिए क्या दिया जाता है, क्या होता है और कितने अरसे में इलाज हो जाता है अगर कोई रिकवर करना चाहे? और हर कोई चाहेगा डेफिनेटली। देखें, इसमें बिल्कुल सही बात है। मैं दोबारा कहता हूं लोगों को कि इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अगर किसी को कोरोना वायरस हो जाता है, कोरोना का वायरस उसके जिस्म में आ जाता है, सिम्टम्स भी आ जाते हैं, तो 80 से 85% लोग इसमें ठीक हो जाते हैं। सिर्फ 2 से 4% लोग, अभी जो हालात, जो सिनेरियो चला है चाइना से लेकर और दूसरी जगहों पे, वो 2 से 4 लोग 100 में से वो हलाक हुए हैं। तो ये कोई ऐसी तशवीश वाली का फिगर नहीं है जिसमें आपको परेशानी की है।
इसमें 80 से 85% लोग ठीक होके घर जा चुके हैं। ठीक है। जैसे कि आपने कहा कि इम्यूनिटी ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। बिल्कुल। वायरस जो है वो उसी पे अपना असर रखता है या उस पर अटैक करता है जिसकी क़ुव्वत मदाफ़ियत कम होती है। तो क़ुव्वत मदाफ़ियत अगर आप नोट करें तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर लोग जिस तरह की मिलावट वाली चीज़ें खाते हैं, हमारी बहुत ज़्यादा और होनी चाहिए। रात को देर तक सोते हैं, जी। तो ये एक बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन हैविंग सेड दैट, इसमें एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है जो अब तक हुआ है दूसरे ममालिक में, ख़ासकर चाइना में, वो 50 से 60 या उससे ऊपर के लोगों को प्रॉब्लम हुई है। बिल्कुल, जिनकी इम्यूनिटी कम होगी, जाहिर बात है। बिल्कुल, यंगस्टर्स जल्दी रिकवर कर जाएंगे। ठीक है। और वो लोग जो कि किसी बीमारी में मुब्तला हैं, लाइक डायबिटीज़ है, ऑलरेडी बीमारी या कैंसर के मरीज हैं, या वो हेपेटाइटिस कोई बड़ी बीमारी से लड़ रहे हैं, रेडिएशंस है, जी हाँ बिल्कुल। तो वो लोग जो कि इस तरह की बीमारियों में मुब्तला हैं, उनको अगर कोरोना का वायरस अटैक करता है तो उनके लिए संभलना ज़रा मुश्किल है। जो बेसिक सवाल है आपका ट्रीटमेंट, तो वायरस का एज सच कोई ट्रीटमेंट होता नहीं है। वायरस का सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट किया जाता है, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उसकी इम्यूनिटी बढ़ाई जाती है। और अगर मरीज़ ज़्यादा लेथार्जिक हो जाता है, खाना पीना बंद हो जाता है, तो उसको ड्रिप लगाया जाता है, उसको बूस्टअप किया जाता है, मल्टीवाइटामिन्स हैं, उसको सिम्टोमेटिक बुखार की दवाइयाँ दी जाती हैं, दर्द की दवा दी जाती है, और कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो उसमें उसकी जिस्म में ताकत बढ़ाई जाती है, को बढ़ाया जा तो सके। उससे ही आदमी जो है सेटल हो जाता है। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, इलाज का ये भी बता दें, ड्यूरेशन कितना होगा? अगर फॉर एग्जांपल कोई आता है, इलाज करवाता है, तो कितने अरसे में वो रिकवर कर सकता है? ये डिपेंड करता है कि उसको कितनी सीवियरिटी का अटैक है। ठीक है। यानी कोरोना वायरस कोई ज़रूरी नहीं है कि वो एक माइल्ड भी हो सकता है, जैसे फ्लू है, इन्फ्लुएंजा वायरस बहुत माइल्ड सा होता है, किसी को थोड़ा बहुत गला ख़राब हुआ, नज़ला ज़ुकाम हुआ, दूसरे दिन वो ठीक हो जाता है आराम करके, या अच्छी ग़िज़ा लेके, पानी ज़्यादा पी के। लेकिन अगर उसकी तबीयत उससे नहीं संभलती और बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उसी तरह से उसमें टाइम लगता है उसका इलाज का भी। एक दिन में ठीक हो सकता है, एक हफ्ते में ठीक हो सकता है, और 15-20 दिन भी लग जाते हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट है कि उसको किस तरह की प्रॉब्लम हो रही है, कितनी उसकी सीवियरिटी है डिजीज़ की, एंड डिपेंडिंग द सीवियरिटी ऑफ द डिजीज़ उसकी ट्रीटमेंट वैसे ही होता है। और फिर मैं कह रहा हूँ कि इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट मौजूद नहीं है। अभी तक इसकी वैक्सीनेशन क्लेम किया गया है कि शायद दरियाफ्त हो गया है, लेकिन अभी तक कोई एज सच इसकी वैक्सीनेशन भी अभी मौजूद नहीं है फ्रीली, और इस पर काम हो रहा है। तो इसका जो इलाज है वो मैं हमेशा कहता हूँ कि इसका इलाज एहतियाती है। आप एहतियात करेंगे, उसका इलाज है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, बड़े लोग ये बात करें जी कि आप जहाँ पे ज़्यादा भीड़ हो, ज़्यादा लोगों की तादाद हो, वहाँ जाने से अवॉइड करें, या लाइक आप शॉपिंग मॉल्स में ना जाएं, आप मार्केट्स का रुख ना करें, सिनेमा घरों में ना जाएं, वहाँ पे डिजीज़ फैलने के चांसेस ज़्यादा होंगे। अब ये तो नहीं हो सकता, जिसने शॉपिंग करनी है उसने शॉपिंग भी करनी है, जिसके घर शादी है वो पूरी बड़ी जहेज़ का सामान भी इकट्ठा करेंगे सब लोग। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ऐसे अवॉइड कैसे किया जाए। फिर साथ ही कोई मास्क पहन के अगर जाएगा, तो बहुत से लोगों का ये कहना है, बल्कि सोच भी है कि जिनको ज़रूरत है उन बेचारों के लिए मास्क जो है उनका उसका शॉर्टेज हो रहा है, तो मास्क पहनने से भी कोई इतना ज़्यादा आप अपने आप को प्रिवेंट नहीं कर सकते। तो मास्क के हवाले से ज़रा सही बता दीजिए। देखिए, बहुत अच्छी बात की आपने। मैं यहाँ ये ज़रूर बताना चाहूँगा आपके नाजरीन को कि खुदारा मास्क जो है वो हर आदमी के लिए नहीं है, और हर आदमी जो भाग रहा है मास्क के लिए, उसके जहन में ये है कि मैं मास्क लगा लूँगा तो कोरोना से बच जाऊँगा। ये बहुत ही गलत है, बल्कि वो और डेंजरस है, क्योंकि इसका स्प्रेड जो है वो बहुत सारी और चीज़ों के ज़रिए होता है। अगर आप किसी के मोबाइल शेयर कर रहे हैं, अगर आप किसी का दरवाज़े को हैंडल पे हाथ लगा रहे हैं और उसमें कोरोना का वायरस है, वो आपको आ सकता है। अगर आप लिफ्ट में हैं और लिफ्ट का बटन दबा रहे हैं, उससे पहले किसी कोरोना के वायरस वाला शख्स ने उसको बटन दबाया है और वो वहाँ टच कर रहे हैं, तो वो भी आपको ट्रांसफ़र हो सकता है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि एज सच आपको इंटेलिजेंट होना पड़ेगा।
ठीक है। आपको नॉलेज गेन करनी पड़ेगी और इसके अंदर बहुत बेसिक चीज़ें हैं कि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, ये हवा में नहीं जाता, ये लगता डॉक्टर साहब नहीं सॉरी है। मैं आपकी बात ये सिर्फ काट रही हूँ आपके क्योंकि हाथ में हमारे अगर पास आ टाइम गया- कम है। बिल्कुल, अगर आपके हाथ में आ जाता है, आप जिस तरह बता रहे मोबाइल फोन को आपने टच किया या आपने लिफ्ट का बटन दबाया तो आपके हाथ में आ गया, जब तक आप अपने माउथ को, तो मुंह अपने- को या नाक अपने को टच आंखों नहीं को करेंगे, हाथ ना आंखों को, लगाएं, बिल्कुल नाक को हाथ ना लगाएं। बिल्कुल किसी ओपनिंग के थ्रू ही वो अंदर जाएगा ना। ये अगर आपने फौरन अपने हाथों को और within वो 5 लोग minutes जो wash कर लिया, नज़ला जुकाम में है वो सिर्फ मास्क लगा के बाहर अगर निकलें। किसी भी एक्टिविटी के बाद आप 5-10 मिनट के बाद अपने हाथों को वॉश कर लें या स्टेरिलाइज कर लें आप अपने हाथों को, तो फिर मेरे ख्याल से बच सकते हैं आप। जी हाँ, बिल्कुल, मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि जो लोग सैनिटाइजर अपने पास रखें नज़ला सब, जुकाम में सैनिटाइज मुब्तला है जी जी वो भी रखें और जहाँ आपको मौका मिले आप देखें, आप कोशिश करें कि अपने उंगलियों को, हाथ को आँख में, नाक में और मुंह की तरफ ना लेके जाएं, अवॉइड करें। जब अगर आप हाथ धो लें अच्छी तरह से तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करें कि हाथ ना मिलाएं किसी चीज़ को कुछ दिनों के लिए हर चीज़ को टच करना छोड़ दें, एहतियात करें, कोशिश करें कि अगर ग्लव्स पहन लें, डिस्पोजेबल ग्लव्स आते हैं, वो ग्लव्स पहन के चीज़ों का इस्तेमाल करें और फिर उसके बाद उसको डिस्पोज ऑफ कर दें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।